Assalamu alaikum dear students, welcome to the course of International Relations for undergraduate classes conducted by COMSIT Institute of Information Technology, Virtual Campus Islamabad. Dear students, today we will be starting a new unit. Before we start, let's have a summary of the previous lecture. In the previous lecture, we discussed about disarmament and we discussed what is disarmament. Disarmament is a systematic plan for reduction of weapons, for reduction of the military bases, for reduction in the troops in the military bases, and in reduction in the military expenditures. So disarmament ek comprehensive term hai. Isme ek state na sirf apni jo weapons hain usme kami ka elan karti hai, balki saath mein jo unke military bases hain, जो फौजी अड्डे हैं, जो उन पर अखराजात आ रहे हैं, जो फौजों की तादाद है, उन सारों में कमी करती है. बट अगेन दिस वुड रिक्वायर एन एग्रीमेंट विद अदर स्टेट्स कि बाकी जो स्टेट है जिसके साथ डिसआर्ममेंट एफर्ट हो रही है तो वो भी इसी तरह रेसिप्रोकेट कर दे. सो द टू स्टेट्स कैन म्यूचुअली एग्रीमेंट दे कैन अराइव एट दिस काइंड ऑफ डिसआर्ममेंट एफर्ट्स एंड स्टेप्स. Then we discussed the difference between arms control and disarmaments. Dono mein kya fark hai? Arms control means regulating arms. It means acquiring of arms in a controlled and systematic manner. Jisme do states aapis mein through mutual agreements apne jo arms hain ya weapons hain, hathiyar hain, usme ek systematic tarike se izafa karti hain. Rather than a blind race for armaments, while in disarmament the two states through mutual agreements they will reduce their arms, their weapons, their budget, their spending on the budget, and their number of forces and their military bases. Then why we need disarmament? What is the need for disarmament? Remember, the two states would need the disarmament for various efforts, for various purposes. Number one, disarmament produces peace. Jis tarah armament result in fear and then fear result in tension and then war, similarly disarmament is the opposite of armament. Disarmament would result in confidence building measure. It would create peace. It would create understanding between the two states. Therefore disarmament is very important for the world peace. It gives a sense of security because the two states, when they are going for disarmaments, so they are understanding that they are not using the weapons against one another. They would be going towards peace and security. Isi ke saath, the two countries also save their resources by disarmament effort, because in disarmament they are not only producing weapons but even they are going for reducing their weapons. वो अपने weapons तो बना ही नहीं रहे बल्कि उल्टा उसमें कमी कर रहे हैं. So when they are reducing their weapons, so they are actually diverting the spending of money which were to be used on armaments. So the money which is being saved from used on armaments can now be used for other kind of purposes. They can be used for national development, they can be used for constructions, they can be used for social welfare and social activities. As a result, this result in socio-economic development. This can also be diverted towards the progress of the country through economic and trade cooperation and through industrialization, through working for agriculture. तो इस तरह ये जो पैसे हैं ये काफ़ी डिफरेंट सेक्टर्स पे खर्च हो सकते हैं एंड दिस वुड रिजल्ट इन नेशनल डेवलपमेंट. देन वी डिस्कस द वेरियस डिसआर्ममेंट एफर्ट्स विच वर बीइंग स्टार्टेड बाय डिफरेंट एजेंसीज एंड हाउ दिस एफर्ट्स लेड टू द ईजिंग ऑफ टेंशन, द लेसनिंग ऑफ टेंशन बिटवीन द टू सुपर पावर्स, जिसमें एक US है और दूसरा सोवियत यूनियन है. So because they have this huge arsenal of nuclear weapons, weapons of mass destruction, and they realize that these weapons are not useful, they are a source of threat, they are a source of fear, to ye jo do countries hain
they through different talks and different agreements, they kept on reducing their weapons. And all these efforts were discussed in detail. And finally, we see that these two states, through mutual agreement, have drastically reduced their weapons of mass destruction and their ICBMs, intercontinental ballistic missiles, and other weapons as well. So, ye kafi fayda mand hai dono ke liye. So, as a result, we see that the disarmament effort can achieve peace and security rather than arms control, rather than armaments, because armament result in fear and tension. So, armament ke bajaye security disarmament mein hai. This means the two states reduce their weapons and peacefully arrive at good settlements and mutual understanding. So now we move towards our new unit, which is called Theories and Approaches to the Study of International Politics. In this chapter, we will study about what is approach, what is classical approach, what is realism, idealism, and scientific approach. So these are some of the topics that we will be studying in this unit. We start with what is approach. Approach refers to the selection of criteria for selecting, studying, explaining, and understanding an issue or problem. जब भी कोई issue है या कोई problem है, उस problem को कैसे deal करना है, उसको कैसे discuss करना है, उस problem को कैसे interpret करना है, उसको कैसे explain करना है, उसकी तरफ कैसे आपने approach करना है, तो this kind of strategy, when a person adopts how to approach towards a problem, how to understand a problem, how to interpret a problem, so this selection of criteria is basically called approach, जिसको हम नुक्ते नजर भी कहते हैं, कि जब आप किसी चीज के बारे में बात करते हो, आप जब किसी चीज को डिस्कस करते हैं, तो एक आप एक खास एंगल से उसको डिस्कस करते हैं, आप अपना एक बाकायदा एक स्टैंड लेते हैं और उसके मुताबिक आप उसको फॉलो करते हैं और फिर आप उस बेस पे उस चीज को इंटरप्रेट या एक्सप्लेन करते हैं, उसकी तफसील बताते हैं. सो वन मे अप्रोच टूवर्ड्स अ प्रॉब्लम विद वन एंगल, अनदर पर्सन मे अप्रोच थ्रू अ डिफरेंट एंगल, एंड देयर फॉर दैट पर्सन विल अराइव एट डिफरेंट रिजल्ट और अराइव एट डिफरेंट इंटरप्रिटेशन. तो अगर अप्रोच डिफरेंट हो, द टू मे अराइव एट टू डिफरेंट रिजल्ट or two different understandings. So this is what we mean by approach. So it relates to looking at the issue and problem from a particular angle and explaining the phenomena from the same angle. To agar kisi ne ek problem ko discuss karna hai, to wo uski taraf apne khas angle se, khas zaviye se approach karta hai, uski taraf aata hai aur fir usko explain karta hai. Koi dusra ek different angle se, ek different zaviye se, एक डिफरेंट पहलू से उसको देखेगा और वहां से उसको एक्सप्लेन करेगा. तो लिहाजा दोनों के इंटरप्रिटेशन में, दोनों के एक्सप्लेनेशन में फर्क हो सकता है, क्योंकि दोनों ने डिफरेंट रास्ते अपनाए हैं, दोनों उसको डिफरेंट एंगल से देख रहे हैं. एक सामने से देख रहा है, एक साइड से देख रहा है, या उसको पीछे से देख रहा है, तो लिहाजा दोनों को वो डिफरेंट नजर आ रहा है. अगर दोनों उसको एक ही एंगल से देखेंगे, तो फिर दोनों के व्यू पॉइंट्स सेम हो सकते हैं. But if you look at the thing from different angle, so you may arrive at different explanation, you may arrive at different interpretation. The same is also happening with IER. IER mein bhi different kind of issues hote hain, wahan pe bhi different kind of problems hote hain, phenomena hain. To ab usko kaise understand kiya jaye, ye vakya kyun ho raha hai, ye jo ek result hai ye kyun hasil ho raha hai, iski kya wajuhat ho sakti hain. Ek जो फिलोसफर है या थिंकर है, वो उसको एक एंगल से देखेगा, दूसरा स्कॉलर उसको दूसरे एंगल से देखेगा, लिहाजा दोनों उसको डिफरेंटली इंटरप्रेट करेंगे. तो जब दोनों डिफरेंटली इंटरप्रेट करेंगे, सो वी विल बी हैविंग डिफरेंट टाइप्स ऑफ अप्रोचेस. सो दिस इज हाउ वी लुक एट अ प्रॉब्लम एंड देन डिस्कस इट फ्रॉम दैट पर्टिकुलर एंगल वुड गिव अस डिफरेंट अप्रोचेस. सो हाउएवर डिफरेंट स्कॉलर्स हैव चूजन different criteria and different angles for understanding and explaining a problem
और इशू, दस रिजल्टेड इन डिफरेंट अप्रोचेस। तो इसी तरह आईआर में हमारे पास डिफरेंट अप्रोचेस हैं, क्योंकि जो स्कॉलर्स हैं वो डिफरेंट एंगल्स का इंतखाब करते हैं, वो डिफरेंट एस्पेक्ट से उस प्रॉब्लम को स्टडी करते हैं और डिस्कस करते हैं। तो हमारे पास आईआर में जो डिफरेंट अप्रोचेस हैं उसमें जो मेन अप्रोचेस हैं उसमें हैं क्लासिकल अप्रोच एंड साइंटिफिक अप्रोच। इसके अलावा भी बाकी अप्रोचेस हैं, बट इन दिस यूनिट वी विल ट्राई टू फोकस ऑन दीज टू अप्रोचेस। लेट्स अंडरस्टैंड व्हाट इज क्लासिकल अप्रोच। क्लासिकल अप्रोच इज ऑल्सो कॉल्ड ट्रेडिशनल अप्रोच। दिस इज कंसर्न विद डिस्क्रिप्टिव एनालिसिस ऑफ आईआर। तो जो क्लासिकल अप्रोच है, जिसका दूसरा नाम ट्रेडिशनल अप्रोच है, तो ये एक रिवायती अप्रोच है। ये वही अप्रोच है जिसमें आप किसी फिनोमिना को डिस्क्राइब करते हैं, उसको बयान करते हैं, उसकी तफसील बताते हैं। सो व्हेन द स्कॉलर और द थिंकर इज डिस्क्राइबिंग, ही इज गोइंग फॉर डिस्क्रिप्टिव एनालिसिस। वो बयानी तरीके से उसको देखते हैं और उसके डिफरेंट एंगल्स और जो एस्पेक्ट्स हैं उनका मुशाहिदा करते हैं। सो सच एन अप्रोच वुड बी कॉल्ड क्लासिकल अप्रोच और ट्रेडिशनल अप्रोच। द मेन ऑब्जेक्टिव इज टू रिपोर्ट एंड एनालाइज करंट इंटरनेशनल इवेंट्स, इश्यूज एंड प्रॉब्लम्स एंड देन स्पेकुलेट ऑन दीज। तो इसका सबसे अहम मकसद क्या है कि जो भी इंटरनेशनल इवेंट्स हो रहे हैं, जो कि वाकयात हो रहे हैं, जो भी आपको नजर आ रहा है, उसको रिपोर्ट किया जाता है, उसको बयान किया जाता है, और फिर बयान करते हुए उसके जो डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं उनको एनालाइज किया जाता है, उसके हर एक पहलू को देखा जाता है, हर एक पहलू का बगौर जायजा लिया जाता है, और जायजा लेने के बाद उस पे रिजल्ट निकाला जाता है, उसको बयान किया जाता है। सो दिस काइंड ऑफ अप्रोच इन विच द इवेंट और द इंसिडेंट और द प्रॉब्लम इज फर्स्ट ऑफ ऑल रिपोर्टेड एंड देन इन द रिपोर्टिंग इट्स डिफरेंट एस्पेक्ट्स आर टेकन, दे आर एनालाइज्ड, दे आर स्टडीड एंड बेस्ड ऑन देयर स्टडी दे आर देन एक्सप्लेन, दे आर इंटरप्रेटेड। सो दिस इज कॉल्ड द क्लासिकल अप्रोच। द वर्थ एंड वैल्यू ऑफ अ वर्क इज जज बाय द रेपुटेशन ऑफ द स्कॉलर, द ऑथेंटिसिटी एंड रिलायबिलिटी ऑफ द जजमेंट, एविडेंस फॉर एक्सटेंसिव रिसर्च, द क्लैरिटी एंड द एलुकेंस ऑफ द फैक्ट्स। क्लासिकल अप्रोच में अब जो एक काम है, एक जो वर्क है, कैसे उसकी ऑथेंटिसिटी को फाइंड किया जाए, कैसे उसकी वर्थ को मेजर किया जाए कि ये जो काम है ये कितना अहम है या कितना ट्रस्टेबल है, उसके लिए हम ये देखेंगे कि जो उसको रिपोर्ट कर रहा है, वो जो स्कॉलर है, वो जो थिंकर है, वो जो राइटर है, आखिर उसकी रिपुटेशन क्या है, वो स्कॉलर कैसा है, हाउ मच इज दैट स्कॉलर नॉलेज और व्यूज आर टू बी ट्रस्टेड, हाउ मच इज द लेवल ऑफ द नॉलेज ऑफ द स्कॉलर, हाउ मच ही इज एक्सपीरियंस्ड, हाउ मच इज द क्वालिफिकेशन और द एकेडमिक स्किल ऑफ द स्कॉलर, इज द व्यूज ऑफ दैट स्कॉलर ऑलवेज रिस्पेक्टेड, क्या उसकी जो मुशाहिदात हैं, क्या उसकी जो रिपोर्टिंग है उस पर कभी सवाल उठा है, क्या वो हमेशा ऑब्जेक्टिव तरीके से चीज़ों को एक्सप्लेन करता है, अपने पर्सनैलिटी को दूर रखता है और जो वाकयात हैं उसको उसी तरह रिपोर्ट करता है, उसमें अपनी मर्जी नहीं डालता या वो उसमें अपनी मर्जी को ऐड करता है, अपने लाइक्स और डिसलाइक्स को ऐड करता है, अपने एटीट्यूड्स को, अपने थिंकिंग को उसमें ऐड करता है। तो यहाँ से हम उस वर्क, जो भी वर्क है, जो भी काम है, जो भी बुक है, जो भी इवेंट है, उसको एनालाइज करने के लिए वी वुड स्टडी एट द रिपुटेशन ऑफ द स्कॉलर एंड द रिलायबिलिटी ऑफ द जजमेंट ऑफ द स्कॉलर एंड सी डेट हाउ मच इज स्कॉलरली द वर्क बींग टेकन एंड वट इज द एविडेंस ऑफ एक्सटेंसिव रिसर्च, क्या वो जो बात की गई है, क्या वो रिसर्च और तहकीक के बाद उसको निकाला गया है या उसको वैसे ही बगैर किसी रिसर्च के, बगैर किसी प्रूफ के बयान किया गया है, या वाकई उसके पीछे एक रिसर्च है, एक तहकीक है, और तहकीक के बाद वो बात मंजर यहाँ पे आई है। इसके साथ द क्लैरिटी कि वो जो वाकया है, वो जो प्रॉब्लम है, उसको कैसे रिपोर्ट किया गया है, वो कितना क्लियर है, एंड द एलिक्वेंस और उसमें कितनी फसाहत है, उसमें कितनी बलागत है। सो ऑल दीज एस्पेक्ट्स आर
seen in mind, they are kept in mind in order to judge the value and the worth of a work. This approach emphasizes the studying of such discipline as diplomatic history, international law, and philosophy, in order to develop a better insight and understanding of the events, issues, and problems. अब चूंकि इस जो अप्रोच है उसमें किसी भी काम को जो परखा जाता है वो वहीं रिसर्चर की जो एलिक्वेंस है उसकी जो क्लैरिटी है उसकी जो थॉट्स हैं उसकी जो ट्रस्टेबिलिटी है उस पे डिपेंड करता है. इसीलिए किसी भी वर्क को जज करने के लिए लाजिम बात है कि अगर मुख्तलिफ सब्जेक्ट्स का इंफॉर्मेशन हो उनकी नॉलेज हो सो दिस वुड हेल्प इन मोर अंडरस्टैंडिंग एंड मोर गुड एनालिसिस ऑफ द रिपोर्टिंग विच मीन्स दैट द स्टडिंग ऑफ सच डिसिप्लिन एज डिप्लोमेटिक हिस्ट्री international law and philosophy and similarly subjects. So these kind of study would help and would develop the approach and would very much help in understanding the insight and understanding of the events and the problems under discussions. So this is basically a multidisciplinary approach. Traditionalists are strongly distrustful of behaviorist approaches that focus on strict scientific standards and methods such as formulating hypotheses, data collection, and the use of statistical analysis for concluding results. तो जो traditionalist हैं जो किस approach के हामी लोग हैं वो हमेशा जो scientific approach है जो behavioristic approach है उसके मुखालिफ हैं. Scientists क्या करते हैं, what is the scientific approach or what is the behaviorist approach? They look at the problem. They look at the problem for a particular angle and then they make a hypothesis. They make some tentative suggestions, some tentative conclusions, and then they test whatever they have hypothesized, whatever they have think of. They collect data for it and then they test the data and then they generalize the data through some statistic. वो फिर मैथ्स का स्टैट का इस्तेमाल करते हैं और उसके बाद फिर आखिर में वो रिजल्ट निकालते हैं जो कि एक साइंटिफिक अप्रोच है. तो बिहेवियरिस्ट आर वेरी स्ट्रांगली अगेंस्ट दिस बिहेवियरिस्टिक और साइंटिफिक अप्रोच. दे हैव देयर ओन मेथड. देयर आर टू डोमिनेंट स्कूल ऑफ थॉट इन ट्रेडिशनल अप्रोच और क्लासिकल अप्रोच. दे आर कॉल्ड रियलिज्म एंड आइडियलिज्म. वी विल डिस्कस दिस इन डिटेल. Let's first of all talk about scientific approach, which is the next approach which is in contrary to traditional approach or classical approach. The scientific approach was popular in 20th century after World War I. It assumed that IR involved people and thus can be understood, analyzed, explained and predicted just like other science discipline. To ye जो आई आर को स्टडी कर रहे हैं जिस एंगल से स्टडी कर रहे हैं उस एंगल से ये सोचते हैं कि बिकॉज आई आर इन्वॉल्व्स पीपल, इट इन्वॉल्व्स द ग्रुप ऑफ पीपल एंड दे फॉर देयर एक्शंस विच कैन बी जस्टिफाइड, दे कैन बी एनालाइज्ड एंड देयर एक्शंस कैन बी वन एनालाइज्ड, दे कैन बी एक्सप्लेन्ड एंड प्रेडिक्टेड जस्ट लाइक अदर साइंस फिनोमिनास, अदर साइंस इवेंट्स. तो लिहाजा ह्यूमन जो बिहेवियर है उनके मुताबिक ये रेशनल है, ये एक्ट करता है अंडर सम रीजंस एंड देयर इज ऑलवेज सम मोटिव बिहाइंड अ बिहेवियर, बिहाइंड एन एक्शन. सो व्हेन अ ह्यूमन बिहेव सो देयर बिहेवियर इज अंडर सम मोटिव्स, देयर इज ऑलवेज सम रीजन बिहाइंड इट एंड दैट रीजन कैन बी अंडरस्टूड, दे कैन बी एनालाइज्ड बाय स्टडिंग द बिहेवियर ऑफ अ पर्सन. एक बंदा अगर कोई काम कर रहा है वो क्यों कर रहा है, उसके कुछ मुहरिकात होंगे, उस मुहरिकात को परखा जा सकता है, उसको अंडरस्टैंड किया जा सकता है एंड दे कैन बी एक्सप्लेन एंड दे कैन बी प्रिडिक्टेड. सो इवन दिस कैन बी प्रिडिक्टेड दैट इफ सच काइंड ऑफ इम्पल्स इज गिवन देन अ ह्यूमन विल एक्ट इन दिस वे और अ स्टेट विल एक्ट इन दैट पर्टिकुलर वे. सो एज अ रिजल्ट द बिहेवियर ऑफ अ स्टेट
or the behavior of a person can be predicted with scientific analysis of the behavior. So they apply scientific method in analyzing and explaining human behavior. तो जो ह्यूमन बिहेवियर है, जो इंसानी रवैये हैं, उनको एक्सप्लेन करने के लिए दे अप्लाई साइंटिफिक मेथड्स. सो व्हाट आर साइंटिफिक मेथड्स? इन दैट दे ट्राई टू फर्स्ट ऑफ ऑल मेक सम हाइपोथेसिस, जिस तरह पहले बता दिया था कि दे मेक हाइपोथेसिस, एंड देन फॉर मेकिंग द हाइपोथेसिस देन दे स्टार्ट कलेक्टिंग डेटा. डेटा कलेक्ट करने के बाद दे लुक एट द डेटा, दे एनालाइज द डेटा through some statistical analysis, and after analyzing the data, then they interpret some result, they conclude some result, and then they generalized ki agar aisa hua to hamesha aisa hoga. This is how they go with that scientific method. The aim is to develop theories and general principles to help in understanding international phenomena and predicting events. So because they are using that scientific principles, and because of scientific principles, at the end there is generalization. What is generalization? To apply the same principle in all the cases. So when a person is generalizing, when a scholar is generalizing, this means he is applying the same principle on all such cases, which means after generalization there would be set a theory. तो फिर उसके बाद थ्योरीज बनते हैं, नजरियात बनते हैं, नजरिया बनता है, उसके बाद लॉ भी बन सकता है. सो दिस अप्रोच एम्स टू डेवलप थ्योरीज एंड जनरल प्रिंसिपल्स टू हेल्प इन अंडरस्टैंडिंग द इंटरनेशनल फिनोमेना एंड देन टू प्रिडिक्ट द रिजल्ट एंड इट्स इफेक्ट. दिस मैथड इज कंसर्न्ड विद द मैथड देन द सब्जेक्ट मैटर, वाइल द ट्रेडिशनल अप्रोच टेक्स द कन्वर्स व्यू. तो ये जो मेथड है, जो साइंटिफिक अप्रोच है, दिस इज वेरी इंटरेस्टेड इन द मेथड ऑफ एनालिसिस, दिस इज वेरी फोकस्ड ऑन द मेथड रादर देन द सब्जेक्ट मैटर, रादर देन द सब्सटेंस के अंदर क्या है. तो उससे ये इंटरेस्टेड नहीं है, ये सिर्फ वो जो मेथड है, साइंटिफिक मेथड है, उस पे ज्यादा फोकस करता है. जबकि जो क्लासिकल मेथड है, इट इज नॉट लुकिंग एट द मेथड, इट इज लुकिंग एट द कॉन्टेंट, के अंदर कंटेंट क्या है, डिस्क्रिप्शन क्या है, क्या चीज रिपोर्ट की गई है, तो वो उसमें इंटरेस्टेड है. जबकि ये मेथड डूइंग में इंटरेस्टेड है, ये एक्शन में इंटरेस्टेड है. दिस इज इंटरेस्टेड इन द मेथड्स रादर देन द कंटेंट ऑफ द इवेंट, द कंटेंट ऑफ द इशू. तो ये दोनों में डिफरेंस है. आफ्टर अंडरस्टैंडिंग द टू व्यूज, लेट अस नाउ अंडरस्टैंड द टू स्कूल्स ऑफ थॉट इन द क्लासिकल अप्रोच. एक का नाम है द रियलिस्ट अप्रोच. सो व्हाट इज रियलिस्ट अप्रोच और व्हाट इज रियलिज्म? रियलिज्म इज अ सेट ऑफ आइडियाज दैट फोकस ऑन सिक्योरिटी एंड पावर फैक्टर्स. सो दिस स्कूल ऑफ थॉट इट्स रिलेटेड टू अ सेट ऑफ आइडियाज एंड दैट आइडियाज आर फोकस्ड ऑन सिक्योरिटी एंड पावर. सो दे आर फोकसिंग ऑन दीज टू फैक्टर्स. इनका जो मकसद है वो पावर को देखना है. ये पावर के ऊपर फोकस करता है और पावर के ऊपर फोकस करके दिस ट्राई टू ब्रिंग सिक्योरिटी. दिस अप्रोच अज्यूम्स दैट द इंटरनेशनल सिस्टम इज एनार्चिकल एंड बेस्ड ऑन फियर, कन्फ्लिक्ट, इनसिक्योरिटी एंड कंपीटिंग गोल्स. तो ये जो इंटरनेशनल सिस्टम है, जितनी भी कंट्रीज हैं, उनके सिस्टम को देख के ये अखस करता है कि जो बैन अक्वामी सिस्टम है ये एनार्चिकल है, ये यहाँ पे एनार्की है, यहाँ पे कोई सिस्टमेटिक तरीका नहीं है, यहाँ पे बदनज़मी है, यहाँ पे फियर है, खौफ है, यहाँ पे हमेशा कशीदगियाँ होती हैं, कन्फ्लिक्ट्स हैं, इनसिक्योरिटी है, एहसास महरूमी है, यहाँ पे हमेशा आपको अपनी सिक्योरिटी का खतरा रहता है. एंड द स्टेट्स आर इन अ कॉन्स्टेंट स्ट्रगल फॉर competing goals. The states want to achieve the same thing and therefore they are in a competition. They have competing goals and for which they are in competition. तो जो हमारा सिस्टम है उसमें एक एनार्की है, उसमें कोई नज़्म-ओ-ज़ब्त नहीं है, उसमें कोई कानून नहीं है, और जो स्टेट्स हैं वो
हर एक स्टेट चाहता है कि एक ही चीज को हासिल करे, उसको हासिल करने के लिए इनकी बीच में एक दौड़ लगी है। तो रिमेंबर, इसमें कौन सा स्टेट जीतेगा, कौन से स्टेट को वो गोल मिलेगा जिसके लिए सारे स्टेट्स ट्राई कर रहे हैं जी, सिर्फ वही स्टेट उसको हासिल करेगा जिसके पास पावर है, जो कि पावरफुल है। द वन विच हैज माइट इज राइट। सो द स्टेट विच हैज द पावर, इट विल अचीव द गोल, बिकॉज देर इज नो सिस्टम इन द वर्ल्ड, देर इज नो सिस्टम इन द इंटरनेशनल अफेयर्स, देर इज ऑलवेज एनार्की, देर इज नो लॉ एंड ऑर्डर, देर इज नो रूल्स, देर इज नो डिसिप्लिन, देर इज नो लॉ, एंड एज अ रिजल्ट ओनली पावर इज द अल्टीमेट लॉ। जिसके पास पावर है उसी के पास वही अचीवमेंट आएगी, अदरवाइज जिसके पास पावर नहीं है तो वो स्टेट लैग करेगा, वो स्टेट बैक पे होगा, वही स्टेट लूजर होगा। सो अ स्टेट हैज टू प्रोटेक्ट इटसेल्फ फ्रॉम अ पोटेंशियली अग्रेसिव नेबर बाय सीकिंग पावर। तो चूंकि जो ऑलमोस्ट आपका पूरा सिस्टम है उसमें एनार्की है, कोई पावर, कोई असूल नहीं है, कोई कायदा नहीं है, इसलिए एक स्टेट हमेशा दूसरे को नीचे लाने की कोशिश करेगा, उसके ऊपर हमला करने की कोशिश करेगा, क्योंकि उसके पास पावर है। अब जो दूसरा स्टेट है जो कि कमजोर है और उसने अपने आप को बचाना है, अपने आप को क्यों बचाना है, क्योंकि बैन अलावामी निज़ाम में कोई कानून कायदा नहीं है, इसलिए कोई भी स्टेट उसके ऊपर हमला कर सकता है। तो जब उसके ऊपर हमला करेगा अपने आप को कैसे बचाएगा, एक ही तरीका है कि उसने भी अपने पावर को इंक्रीज करना है। सो द स्टेट हैज टू इंक्रीज इट्स पावर, इट हैज टू सीक पावर इन ऑर्डर टू प्रिवेंट इटसेल्फ फ्रॉम द इंटरनेशनल सिस्टम विच इज एनार्किकल, विच डजंट हैव एनी पावर, विच डजंट हैव एनी लॉ एंड ऑर्डर, विच डजंट हैव एनी रूल, देयर इज ऑलवेज फियर। देयरफॉर द स्टेट्स कैन ओनली बी पीसफुल इफ दे हैव पावर। Thus there is a continuous contest between states for power and the struggle to increase their power. इसीलिए ultimate हकीकत यही है कि जो states हैं वो power के लिए लड़ रहे हैं, वो power के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं। ये state भी power होने की कोशिश करेगा तो दूसरा state भी power के लिए almost दौड़ेगा, उसके लिए कोशिश करेगा, क्योंकि जो हकीकत है वो power की ही है। जिसके पास पावर ज्यादा होगी वही रूल करेगा, और जो वीक स्टेट है, रिमेंबर इट विल ऑलवेज बी डिवॉइड बाय, इट विल बी ईटन बाय द बिग स्टेट्स। देयरफॉर द स्टेट्स आर इन अ कंटिन्यूअस कंपटीशन, दे आर इन अ कंटिन्यूअस स्ट्रगल फॉर पावर एंड दे ट्राई टू अचीव पावर। हकीकत क्या है, व्हाट इज द रियलिस्ट थ्योरी, व्हाट इज रियलिज्म, हकीकत यही है कि जो स्टेट्स हैं they are trying to increase their power, they are trying to achieve more and more power to secure themselves. So the power is needed to further one's national interest, sovereignty, territorial integrity, independence, etc. to hakikat kya hai ki har ek state ne jo uske apne national interest hai usko increase karna hai, aur usko increase karne ke liye unhone power dekhni hai, उन्होंने पावर ढूंढनी है, उन्होंने अपनी पावर को इंक्रीज करना है, ताकि अपने जो नेशनल इंटरेस्ट हैं, जो उनके कौमी मफाद हैं, उनको बचाया जा सके, उनको हासिल किया जा सके। कैसे कौमी मफाद, जिसमें सॉवरेंटी है, जिसमें अपनी इख्तियार आला को बचाना है, अपनी सरहदों की हिफाजत करनी है, अपनी आज़ादी को बचाना है, अपने लोगों को बचाना है, उनकी आज़ादी को इंश्योर करना है। फिर इकोनॉमिक इंटरेस्ट होते हैं, so all these kind of national interest can be saved, we can be safeguarded only by achieving power. So you can see that in all these discussion I am discussing power upon power, and that's the ultimate reality, that the states are in a continuous struggle for achieving and increasing their power, because only the powerful state will rule the world and they will be existing in the world, and the weaker states would vanish, they would be taken by the stronger states. The struggle for power can neither be controlled nor given up. To ye jo struggle for power hai jo ki states ke beech mein hai, isko aap rok bhi nahi sakte, kyunki agar ek state apni power increase kar raha hai,
क्योंकि सारे स्टेट्स दुनिया में बराबर नहीं हैं। कुछ स्टेट्स बड़े हैं, कुछ स्टेट्स छोटे हैं, कुछ की आबादी ज़्यादा है, कुछ की कम है, कुछ में रिसोर्सेज ज़्यादा हैं, कुछ में रिसोर्सेज कम हैं। सो अल्टीमेटली द स्टेट्स आर वेरिएबल इन देयर पावर्स। सम आर वीकर स्टेट्स, सम आर पावरफुल स्टेट्स, एंड ऑल दी स्टेट्स आर बेंडिंग ऑन इंक्रीजिंग देयर पावर एंड दिस कैन नॉट बी स्टॉप्ड। अ स्मॉलर स्टेट्स विल ऑलवेज गो फॉर इंक्रीजिंग द पावर बिकॉज इट हैज टू बैलेंस इट्स पावर विद द स्ट्रॉन्गर स्टेट। सो दिस कैन नॉट बी कंट्रोल्ड। आप एक वीक स्टेट को नहीं कह सकते कि अपनी पावर को इंक्रीज ना करें बिकॉज इट विल ऑलवेज बी अंडर द थ्रेट। और जो स्टेट पावरफुल है इट विल कीप ऑन इंक्रीजिंग इट्स पावर बिकॉज इट इज ऑलरेडी पावरफुल। सो रिमेंबर दिस स्ट्रगल फॉर पावर कैन नॉट बी कंट्रोल्ड एंड नीदर इट कैन बी गिवन अप। और ना ही कोई स्टेट इससे दस्तबरदार हो सकता है। कोई भी स्टेट ये नहीं कहेगा कि उसने पावर नहीं लेनी। हमेशा इट विल ऑलवेज लाइक, इट विल ऑलवेज लव टू टेक पावर। इट विल ऑलवेज ट्राई टू अचीव एंड डू अ थिंग विच कैन गिव इट मोर पावर। एंड इफ अ थिंग इज नॉट गिविंग इट पावर इट विल ट्राई टू अवॉइड दैट। सो टू इंक्रीज वंस पावर इज द अल्टीमेट एम विद ऑल स्टेट्स। तो जो जितने भी स्टेट्स हैं उनका जो सबसे अहम मकसद है वो क्या है कि अपनी पावर में मुसलसल इजाफा करें। रियलिज्म ट्राइज टू डिस्क्राइब पॉलिटिक्स रेशनली देन मॉरली। तो जो रियलिस्ट हैं सो दे विल ऑलवेज ट्राई टू इंक्रीज देयर पावर एंड दे फॉर इंक्रीजिंग देयर पावर वुड लुक एट रेशनैलिटी, दे वुड लुक एट रीजन, दे वुड नॉट लुक एट मॉरेलिटी, दे वुड नॉट लुक एट ethics। वो ये नहीं देखेंगे कि अखलाक के दायरे में कौन सी चीज़ें आती हैं। वो सिर्फ और सिर्फ अपनी अकल पे, अपनी रेशनैलिटी पे, अपनी रीजन पे दे विल ट्राई टू इंक्रीज द पावर एंड दे विल नॉट लुक एट द मॉरल प्रिंसिपल्स कि भाई दूसरे से पावर ज़्यादा नहीं करनी। सो दे विल ऑलवेज बी लुक एंड कीपिंग दिस इंटरेस्ट इन देयर माइंड। द मेन सपोर्टर ऑफ रियलिस्ट थ्योरी आर हॉब्स, मैकियावेली, मॉर्गेंटो एंड हेनरी किसिंजर। सो दीज आर सम ऑफ द रियलिस्ट हु सपोर्टेड द थ्योरी ऑफ एंड द अप्रोच ऑफ रियलिस्ट। अकॉर्डिंग टू अगेन रियलिस्ट अप्रोच, पीस इन द वर्ल्ड कैन बी मेंटेन ओनली बाय अ बैलेंस ऑफ पावर बिटवीन द मोस्ट पावरफुल स्टेट्स। क्योंकि अल्टीमेटली स्टेट्स अपनी पावर को इंक्रीज कर रहे हैं, तो अगर every state is trying to increase the power which is the reality and we know that every state wants to achieve its want to increase its power, therefore peace can only be maintained if there is a balance of power. If the power is balanced between the states then they will not go for war. Lekin agar ek state zyada powerful hai, dusra state kam powerful hai, to kya hoga? So the strongest state will try to conquer the weaker state because the strongest state will try to increase its power even more. तो जो weaker state है तो वो तो उसके पास एक मौका है कि जो stronger state है वो उस weaker state को control में कर ले ताकि अपनी power को मजीद बढ़ाए। So a stronger state will always look at the weaker state to take it, to conquer it, so that its power can be increased even more. We saw this even in the European contest for power, also in the World War I, also in the World War II, that the states were trying to conquer the weaker states in order to increase their power. And when there is a balance of power, because the two states would be in a complete balance, then we can see that the states will not prefer to fight. They will live with peace. Because they know that the power is balanced, so the situation is uncertain. अगर लड़ाई होगी तो दोनों में से कोई भी हार सकता है और दोनों भी तबाह हो सकते हैं। इसीलिए when there is a balance of power, the two states will not fight with each other. And that's again one of the reality that when the two states are having same balance of power, they will not fight. We can give the example of USA and Soviet Union. During Cold War we see that because the two powers were balanced, therefore they were not actually coming into conflict with one another. Agar inke beech mein power balance na hoti
then they may have fighted with each other and they may have destroyed each other. But we saw that there was peace because there was balance of power. According to Morgenthau, international politics, like all politics, is a struggle for power. Whatever the ultimate aim of international politics, power is the ultimate aim. तो उन्होंने क्या खूब बात की है कि जो बैन अलाक्वामी सियासत है उसमें जो मेन मकसद है वो क्या है, स्ट्रगल फॉर पावर. तो चाहे जो भी बाकी मकासद हों इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में, लेकिन रिमेंबर पावर इज द अल्टीमेट एम. उनका जो आखिरी मकसद होता है वो पावर ही होता है. चाहे स्टेट्स मुआहदे करे, चाहे स्टेट्स एग्रीमेंट्स करे, चाहे ट्रेड्स ट्रेड करे, लेकिन आखिर में उनका मकसद क्या होता है कि वो अपनी पावर को इंक्रीज करना चाहती हैं. और यही हकीकत है, द स्टेट लव्स टू इंक्रीज देयर पावर. फर्दर मॉर्गेंथो एम्फसाइज दैट पॉलिटिक्स कैन नॉट बी अंडरस्टूड इन टर्म्स ऑफ रिलीजियस और मोरल टर्म्स बट इन टर्म्स ऑफ पावर विच हेल्प्स इन प्रमोटिंग नेशनल इंटरेस्ट. सो पॉलिटिक्स, रिमेंबर, इफ it has to be understand, it can only be understand in terms of power. agar koi state ka action hai, koi state ka behavior hai, usko aap mazhabi taur pe ya akhlaqi taur pe understand nahi kar sakte, kyunki unka jo bhi action hota hai usko mazhabi point of view se ya akhlaqi point of view se aap explain nahi kar sakte, na hi samajh sakte hain. ha agar aap usko power ki form mein le aaye, usko power ke pehlu se dekhe, तब आप उसको समझ सकते हैं, आप अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि एक स्टेट कोई काम क्यों कर रहा है. अगर सोवियत यूनियन अपनी पावर्स में इजाफा कर रहा था, अगर यूनाइटेड स्टेट अपनी न्यूक्लियर कैपेबिलिटी में इजाफा कर रहा था, सो व्हेन दे वर इन अ रेस फॉर मेकिंग मोर आर्म्स एंड मोर वेपन्स एंड मेकिंग बैलिस्टिक मिसाइल्स, सो वी कैन ओनली अंडरस्टैंड दिस इफ वी लुक इट फ्रॉम द पावर पॉइंट ऑफ व्यू. Otherwise, this acquiring of weapons, this acquiring of armaments cannot be explained from religious or moral point of view. So only power is the ultimate aim and all actions can be understood of the state only with reference to power. So you can see that in classical approach and then in realism, so what are the scholars looking at? They are looking at state from the power point of view. They are having this point in focus that power is the ultimate aim, and therefore they are explaining or understanding or interpreting any event or problem in the international event by looking through the power equation. That's how their approach is. Interests are not fixed but molded by environment. Remember, bin ulaqwami siyasat mein koi bhi interest fix nahi hote, mafad fix nahi hote, वो बदलते रहते हैं. जिस तरह पावर इक्वेशन बदलती रहती है, इस तरह इंटरेस्ट भी बदलते रहते हैं. सो द इंटरेस्ट आर चेंज्ड, दे आर मॉडिफाइड बाय द एनवायरनमेंट. एक स्टेट 100 साल पहले उसके कुछ और इंटरेस्ट होंगे, 50 ईयर्स बाद उनके इंटरेस्ट चेंज हो चुके होंगे, अभी उसके इंटरेस्ट कोई डिफरेंट होंगे, क्योंकि माहौल डिफरेंट हो रहा है. जो इंटरनेशनल सीन है, जो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स है, उसका इन्वायरमेंट मुसलसल चेंज हो रहा है. And because of this changing environment, the national interest of states and countries are also changing. The observance of moral principles changes for individuals and state. The state is not bound to follow the moral principles as set for individuals. तो यहाँ पे काफी अहम बात हुई है और जरा सी खतरनाक बात भी है. इनके मुताबिक जो रियलिस्ट हैं वो ये कहते हैं कि जो अखलाकी अकदार हैं, जो अखलाकी मैार है, इसके दो पहलू हैं. एक फर्द के लिए है, एक रियासत के लिए है. फर्द और रियासत दोनों के जो अखलाकी अकदार हैं वो मुख्तलिफ है. एक जो फर्द है, एक जो पर्सन है, उसके लिए ये लाजमी बात है, ये मॉरल प्रिंसिपल है कि उसने अखलाक के तरीके से काम करना है, उसने अखलाकी अकदार को मानना है, उसने सच बोलना है, उसने वादे की पासदारी करनी है, उसने धोखा दही नहीं करना, उसने करप्शन नहीं करना. सो एन इंडिविजुअल, अ पर्सन, विल ओबे ऑल द नॉर्म्स एंड वैल्यूज ऑफ मोरल प्रिंसिपल्स एंड मोरल टीचिंग्स. अब इसके बाद हम आते हैं टूवर्ड्स
स्टेट जहाँ पे रियासत है, अब रियासत के लिए अखलाकी इकदार डिफरेंट है। एक रियासत इस बात का पाबंद नहीं है कि वो अखलाकी दायरों पे और ये जो अखलाकी असूल हैं उनको फॉलो करे, क्योंकि वो एक बड़ा सिस्टम है, उसमें एक सोसाइटी है, उसमें लोग हैं। अपने लोगों को बचाने के लिए, अपनी सरहदों को बचाने के लिए, अपनी पावर को बढ़ाने के लिए, अपनी पावर को मेंटेन करने के लिए एक जो रियासत है वो इखलाकी इकदार के पाबंद नहीं है। वो उसको उसको अटल उसको चेंज कर सकती है, उसके खिलाफ भी काम कर सकती है, क्योंकि अखलाक सिर्फ फर्द के लिए है। फर्द के अखलाक और स्टेट के अखलाक में फ़र्क है। सो स्टेट कैन डू एनी थिंग डेट कैन गिव इट पावर। स्टेट कैन कैन लाई, इट कैन ब्रेक इट्स प्रॉमिस, इट कैन ब्रेक इट्स कमिटमेंट। अपने वादों के खिलाफ जा सकती है, क्योंकि उनके मुताबिक अगर वादों के तोड़ने से स्टेट की पावर बढ़ सकती है तो उसको बढ़ने दिया जाए। और इसी तरह स्टेट झूठ बोल सकती है, स्टेट अटैक कर सकती है, वो जंग कर सकती है। अपनी पावर के लिए वो कोई भी जो काम है जो कि अखलाकी दायरे कार से बाहर है उसको भी कर सकती है, क्योंकि स्टेट अखलाकी जो असूल है उनके पाबंद नहीं है, उनके मानने के पाबंद या अहल नहीं है, वो उसके खिलाफ भी काम कर सकती है। सो देर आर टू काइंड ऑफ मोरालिटी, वन इज फॉर द स्टेट, द सेकेंड इज फॉर द पर्सन। द पर्सन हैज टू फॉलो द मोरल प्रिंसिपल्स। स्टेट इज नॉट नेसेसरी टू फॉलो द मोरल प्रिंसिपल्स। अगर पाबंदी करे अच्छी बात है, अगर ना करे तो भी कोई बात नहीं है। अ स्टेट कैन गो फॉर एनी एक्शंस, एनीथिंग विच कैन गिव इट पावर। सो रिमेंबर द प्रिंसिपल्स ऑफ मोरालिटी आर डिफरेंट फॉर द टू। एज लॉन्ग एज अ स्टेट कैन इंक्रीज इट्स पावर, सो दैट थिंग इज जस्टिफाइड फॉर इट। So now, after discussing the approaches of realism, let's see, there are some criticism on realism as well. What are those criticism? Number one, the theory focus on power and struggle for power, but it's difficult to define power, which is very complex term. तो आपने खुद भी देखा कि इस approach में मैं बार बार power को explain कर रहा था, पावर के बारे में बार बार जिक्र कर रहा था कि स्टेट वांट्स टू इंक्रीज इट्स पावर, बट द थिंग इज दैट व्हाट इज पावर। रिमेंबर, पावर इज नॉट ओनली वन थिंग, पावर इज अ वेरी कॉम्प्लेक्स टर्म। इट इज मेड अप ऑफ सो मेनी वेरिएबल्स, इट इज मेड अप ऑफ सो मेनी फैक्टर्स, सो मेनी थिंग कंट्रीब्यूट्स टू पावर। सो हाउ विल यू डिस्टिंग्विश पावर देन? सो रिमेंबर, बिकॉज पावर इज वेरी डिफिकल्ट टर्म, इसलिए ये जो रियलिज्म की थ्योरी है विच stands on power, again this is weak theory because it's very difficult to define power, which is very complex term, as we have defined it as in national power as well. The second is, it's difficult to measure power of a state objectively and accurately. The struggle for power becomes even more complex and difficult. To pehli baat to ye hai ki how will you measure power? आप कहते हैं एक स्टेट पावरफुल है, दूसरी स्टेट पावरफुल नहीं है, बट हाउ डू यू नो हाउ द पावर इज मेजर्ड? रिमेंबर, इट्स वेरी डिफिकल्ट टू मेजर पावर, बिकॉज इवन इफ इट इज डिफिकल्ट टू डिफाइन पावर, देन हाउ वुड यू एक्चुअली मेजर पावर? सो लिहाजा यहाँ पे एक वीकनेस दोबारा आ रही है कि टू मेजर द पावर ऑफ अ स्टेट ऑब्जेक्टिवली एंड वेरी एक्यूरेटली, इट्स नॉट पॉसिबल। सिमिलरली, the struggle for power even is more complex and difficult, and if a state wants to measure its power, one of the tool by which a state can measure its power is war, jisme wo jang kare, to jang karne ke baad jo state jeetega to wahi state powerful hoga, but remember, war is not a very good way of measuring power. So remember, we do not have a very good way or a good method for measuring power. Even if we cannot define what is power, then how is power measured? Again, that's a very big question. The theory assumes that man and state actions are motivated by seeking power, but this is not the situation on international level, and had it been, there would have been an unending race for power and armaments. The states cooperate with each other,
एंड कंडक्ट पीसफुल रिलेशंस विद ईच अदर। तो इस थ्योरी के मुताबिक जो स्टेट है इट इज ऑलवेज बिजी इन मेकिंग पावर, इट इज ऑलवेज बिजी इन इंक्रीजिंग इट्स पावर। तो क्या ये बात वाकई सही है? क्या रियलिज्म वाकई ठीक सोचते हैं? क्या वो वाकई सही है? तो ऐसा नहीं है, क्योंकि हम देखते हैं कि जो स्टेट्स हैं अगर वो वाकई हमेशा अपनी पावर को इंक्रीज कर रहे होते तो हमेशा इनके बीच में आर्ग्यूमेंट होता, हमेशा हथियारों की दौड़ लगी रहती, हमेशा एक स्टेट हमेशा अपनी पावर को इंक्रीज करने के लिए कंपटीशन में होता, और सारे जितने भी स्टेट्स हैं जितने भी कंट्रीज हैं सो दे वुड बी इन एन अनएंडिंग रेस ऑफ आर्मामेंट्स, एक ना खत्म होने वाली दौड़ में लगे रहते, और ये दौड़ मुसलसल लगी रहती और स्टेट्स अपनी पावर मजीद इंक्रीज करते रहते और ये बस कंपटीशन ही लगा रहता, स्ट्रगल ही लगा रहता। लेकिन ऐसा नहीं है। इफ वी सी द इंटरनेशनल सिचुएशन वी सी दैट द स्टेट्स आर नॉट ऑलवेज स्ट्रगलिंग फॉर पावर, द स्टेट्स आर ऑल्सो हेल्पिंग ईच अदर, दे आर कोऑपरेटिंग विद ईच अदर, दे आर फ्रेंड ऑफ ईच अदर, दे आर नॉट हैविंग एन आर्टिकल सिस्टम, दे आर लिविंग अंडर अ सिस्टम एंड दे कोऑपरेट एंड दे हेल्प ईच अदर एंड दे सॉल्व द प्रॉब्लम्स ऑफ ईच अदर। सो दिस मीन्स दैट द रियलिज्म बिलीव दैट द स्टेट्स आर इन अ कंटिन्यूस स्ट्रगल फॉर पावर इज नॉट राइट, इट्स नॉट जस्टिफाइड। देन द नेक्स्ट क्रिटिसिज्म इज दैट द स्टेट एक्शंस आर नॉट सोली गवर्न बाय सीकिंग पावर, द स्टेट ऑल्सो वर्क फॉर प्रमोशन ऑफ आइडियोलॉजी, बिजनेस एक्टिविटी, स्पोर्ट्स, प्रमोशन ऑफ कल्चर एंड एक्सचेंज। तो अगेन जिस तरह रियलिज्म कहते हैं कि जो स्टेट्स है दे ऑलवेज ट्राई टू इंक्रीज देयर पावर, बट अगेन दैट्स नॉट राइट बिकॉज दे आर मेनी थिंग्स विच अ स्टेट डू एंड दे आर नॉट फॉर पावर। फॉर एग्जाम्पल आइडियोलॉजी है, फॉर एग्जाम्पल बिजनेस एक्टिविटी है, फॉर एग्जाम्पल प्रोमोशन ऑफ इट्स कल्चर एंड एक्सचेंज ऑफ विजिट्स हैं, एक्सचेंज ऑफ स्कॉलर्स हैं। सो दीज आर नॉट गवर्न बाय सीकिंग पावर। यहां पे स्टेट्स आर नॉट इन एनी वे ट्राइंग टू इंक्रीज देयर पावर, दे आर डूइंग दिस एक्टिविटीज एंड दे आर नॉट फॉर पावर। हालांकि रियलिज्म के मुताबिक ऑल द एक्शंस ऑफ द स्टेट्स आर डन फॉर इंक्रीजिंग देयर पावर। देन द नेक्स्ट क्रिटिसिज्म इज दैट द स्टेट ऑल्सो परफॉर्म मैनी एक्टिविटीज एंड इन्वेस्ट इन दैम ऑल्दो देर इज नो पावर डिराइव फ्रॉम सच एक्टिविटीज। तो इस तरह बहुत से एक्टिविटीज हैं, बहुत से काम हैं, बहुत से फंक्शंस हैं जो कि एक स्टेट करती है और वहां पे वो अपनी पावर्स को इंक्रीज नहीं कर रही लेकिन फिर भी वो सो करती है। हालांकि रियलिज्म के मुताबिक द स्टेट्स ऑलवेज डू थिंग्स फॉर इंक्रीजिंग देयर पावर, लेकिन ऐसे एक्टिविटीज जहां पे स्टेट्स अपनी एनर्जी खर्च करती है, अपना पैसा भी खर्च करती है, इन्वेस्टमेंट करती है, लेकिन यहां से कोई पावर नहीं आती है, तो दिस मीन्स दैट नॉट द अप्रोच ऑफ रियलिज्म इज ट्रू। फॉर एग्जाम्पल इंटरनेशनल स्पोर्ट इवेंट्स हैं, कंपिटिशन्स हैं, ओलंपिक गेम्स हैं, टूर्नामेंट्स हैं, वर्ल्ड चैंपियंस हैं, जो कि स्टेट्स उस पर इन्वेस्ट करती है, उसकी पब्लिसिटी करती है, बहुत से ममालिक उसमें आते हैं, लेकिन यहां से कंट्री की पावर में इजाफा नहीं होता। इस तरह स्टेट आल्सो अरेंजेस डिफरेंट टाइप्स ऑफ कॉन्फ्रेंसेस, डिफरेंट टाइप्स ऑफ सेमिनार्स, वर्कशॉप्स, सिंपोजियम्स, डिबेट्स, बट दीज काइंड ऑफ एक्टिविटीज आर नॉट एम्ड एट इंक्रीजिंग पावर। इस तरह फिल्म फेस्टिवल्स हैं, इस तरह अवार्ड्स हैं, इस तरह स्कॉलरशिप्स हैं। सो ऑल दीज एक्शंस आर डन बाय स्टेट्स बट द ऑब्जेक्टिव ऑफ दीज आर नॉट टू इंक्रीज द पावर। दिस मीन्स द रियलिज्म बिलीव दैट ऑल एक्शंस आर टेकन बाय इंक्रीजिंग फॉर पावर इज नॉट राइट। देन इट से दैट द बैलेंस ऑफ पावर इज वेरी मस्ट फॉर इंश्योरिंग पीस। ये रियलिज्म की अप्रोच है कि जब तक बैलेंस होगा, बैलेंस ऑफ पावर होगा, सो देर वुड बी पीस, अदरवाइज देर वुड बी वॉर एंड देर वुड बी कॉन्फ्लिक्ट। अगेन दिस इज नॉट ट्रू बिकॉज पीस इज नॉट मेंटेन बाय बैलेंस ऑफ पावर। हमने देखा है कि थ्रू आउट द हिस्ट्री देर इज ऑलवेज वन पावर विच हैज बीन वेरी डोमिनेंट एंड द पीस वॉज एक्चुअली मेंटेन बाय अ पावरफुल स्टेट
जब तक एक पावरफुल स्टेट रहा है उस वक्त तक दुनिया में अमन रहा है। जंग कब हुई है, कब कौमें आपस में लड़ी हैं, जब उनके बीच में पावर यकसां रही है, जब उनके बीच में बैलेंस ऑफ पावर रही है। क्योंकि जब एक स्टेट पावरफुल होता है दूसरा वीक होता है तो कभी उनके बीच में जंग नहीं होती, क्योंकि वीकर स्टेट इतनी हिम्मत नहीं रखता कि स्ट्रांग के साथ जंग कर सके। सो दिस मीन्स डैट वेन एवर देर वॉज वन पावर विच वॉज वेरी प्रिडोमिनेंट, विच वॉज मोर पावरफुल, इट हैज एक्चुअली मेंटेन द पीस इन द वर्ल्ड। फॉर एग्जाम्पल जिस तरह ब्रिटेन वॉज वेरी प्रोमिनेंट ड्यूरिंग द मिडिवल एजेस एंड इट मेंटेन्ड द बैलेंस ऑफ पावर इन यूरोप। उसके बाद आजकल आपको आपको नजर आ रहा है कि देर इज ओनली वन पावर विच इज द सुपर पावर एंड इट्स यूनाइटेड स्टेट्स एंड देर इज नो बैलेंस ऑफ पावर इन द वर्ल्ड, बट स्टिल द सुपर पावर अमेरिका इज मेंटेनिंग पीस इन द वर्ल्ड एंड इज नॉट कॉजिंग द स्टेट्स टू फाइट विद ईच अदर एंड टू डिस्टर्ब द वर्ल्ड पीस। सो दिस मीन्स दैट यूनिपोलर वर्ल्ड विच इज एट प्रेजेंट दिस इज कन्फ्लिक्टिंग, दिस इज रिजेक्टिंग द थ्योरी ऑफ रियलिज्म ऑफ द ट्रेडिशनल अप्रोच। मिलिटरी पावर हैज अ डिक्लाइनिंग इंपॉर्टेंस इन टूडेज वर्ल्ड, द मिलिटरी स्पेंडिंग इज ऑन डिक्रीज, आर्म्स कंट्रोल एंड डिसआर्ममेंट इज फॉलोड बाय मेनी स्टेट्स। तो जिस तरह रियलिज्म कहते हैं कि स्टेट्स अपनी पावर को हमेशा बढ़ाने की कोशिश करती है, अपनी फौजी कुव्वत को हमेशा बढ़ाने की कोशिश करती है, तो ऐसा भी नहीं है। हम देख रहे हैं कि आजकल जितने भी ममालिक हैं वो यही सोच रहे हैं और यही एक्ट कर रहे हैं कि वो जो उनके फौजी बिल हैं, जो उनके फौजी बजट हैं, वो उनमें कमी कर रहे हैं, वो उसमें तख़फीफ कर रहे हैं और वहाँ से वो पैसा काट के दे आर स्पेंडिंग ऑन द वेलफेयर ऑफ द पीपल, बिकॉज नाउ द कंसेप्ट ऑफ वेलफेयर स्टेट हैज़ गेन्ड मोमेंटम, इट हैज़ गेन्ड पॉपुलैरिटी। रादर वी सी डेट मोस्ट ऑफ द कंट्रीज आर गोइंग फॉर आर्म्स कंट्रोल एंड दे आर गोइंग फॉर डिसआर्ममेंट्स। इवन कंट्रीज अपने असलहे में कमी कर रहे हैं, तो अपनी पावर को कम कर रहे हैं, तो ये तो रियलिज्म के खिलाफ हुआ, क्योंकि रियलिज्म के मुताबिक द स्टेट्स आर इंक्रीजिंग देयर पावर। बट इन डिसआर्ममेंट वी सी द टू सुपर पावर्स वर डिक्रीजिंग देयर वेपन्स, दे वर एबॉलिशिंग देयर वेपन्स, दे वर डिक्रीजिंग देयर बजट स्पेंडिंग। एज अ रिजल्ट वी सी डैट द रियलिज्म थ्योरी वॉज नॉट एप्लीकेबल हेयर, विच इज अगेन रॉन्ग हेयर। एंड अलॉन्ग विद दिस इट्स ए रियलिज्म इज कंजर्वेटिव एंड अगेंस्ट मोरल प्रिंसिपल, इट टर्म्स ह्यूमन नेचर एज विकेड एंड फ्लॉड विच इज नॉट राइट। हमने ये भी देखा है कि जो रियलिज्म है वो अखलाकी तौर पर जरा सा ना मानने के काबिल है, क्योंकि रियलिज्म के मुताबिक जो इंसानी नेचर है वो खराब है, वो बुरी है, उसमें बुराई का मादा ज्यादा है। इसलिए एक बंदा हमेशा बुरे काम करता है और इस तरह वो अपनी पावर को इंक्रीज करता है। इस तरह स्टेट भी है, स्टेट ने इंसान चूंकि बुरा है उसकी पावर को ख़त्म करने के लिए स्टेट ने अपनी पावर को बढ़ानी है। बट दिस इज नॉट राइट, दिस इज नॉट जस्टिफाइड। ह्यूमन मैन इज नॉट विकेड ओनली, इस ह्यूमन नेचर में गुड थिंग भी है, ह्यूमन इज ऑल्सो गुड बाई नेचर। सो रिमेंबर रियलिज्म हैज गॉन टू ओनली वन एक्सट्रीम, इट हैज ओनली फोकस्ड ऑन द विकेड नेचर ऑफ ह्यूमन, रादर द फैक्ट इज दैट ह्यूमन ऑल्सो हैज अ गुड नेचर। सो दिस इज अ फ्लॉड इन रियलिज्म एंड देयरफॉर कैन नॉट बी एक्सेप्टेबल। सो आफ्टर रियलिज्म वी कम टू द नेक्स्ट थ्योरी विच इज कॉल्ड द आइडियलिज्म और द आइडियलिस्ट अप्रोच। दिस इज द ऑपोजिट ऑफ रियलिस्ट अप्रोच। इसके जो मेन सपोर्टर्स हैं उसमें कॉन्डोर्सेट हैं, उसमें कांट है, रूसो है एंड विड्रो विल्सन है। सो दीज आर सम ऑफ द सपोर्टर ऑफ आइडियलिज्म। नाउ दिस इज द ऑपोजिट ऑफ रियलिज्म। द रियलिज्म फोकस्ड ऑन पावर इक्वेशन, दे फोकस्ड ऑन सीकिंग पावर, बट द फैक्ट इज दैट द रियलिज्म और द रियलिस्ट अप्रोच इज इन डाइंग फेज। अब ये खत्म हो रहा है, अब वो जमाना नहीं रहा कि द स्टेट्स आर इन अ कॉन्स्टेंट स्ट्रगल फॉर पावर एंड दे आर डूइंग एनीथिंग फॉर मेंटेनिंग और इंक्रीजिंग देयर पावर। नाउ वी सी द कंट्रीज इन द वर्ल्ड आर लिविंग इन पीस,
they are cooperating with each other, they are going towards idealist approach. So the idealist approach believes that states are like individuals. Human being is not always bad, as the realist believes. They believe that goodness lies in man. He lives in group and following some norms, rules and regulations. तो यहाँ पे idealism realism से different हो रहा है. Realism ये believe करता है, ये सोचता है कि जो इंसानी nature है वो बुरी है, it is evil. But in contrary, idealism believe that human is good. He is good by nature. He loves law and order. He loves peace. He goes for security. And therefore, because of this goodness in human, the humans live in groups. इसलिए तो इंसान ग्रुप में रहता है क्योंकि वो अपने ग्रुप्स में एक दूसरे के साथ कोऑपरेशन करता है, एक दूसरे के साथ मदद करता है. एंड दे लाइक ईच अदर इन द ग्रुप. सो देयरफॉर दिस ग्रुप ऑफ पीपल, बिकॉज दे आर कंपोज्ड ऑफ मैन एंड दे लिव इन ग्रुप्स एंड दे हेल्प ईच अदर एंड दे फॉलो सम रूल्स, दे फॉलो सम नॉर्म्स, दे फॉलो सम रेगुलेशंस. एज अ रिजल्ट द सेम थिंग ऑल्सो अप्लाइज टू state as well. So states are also not bad. States struggling to get power or troublesome as hold by realist, which is not right. Realist failed states are the one that portray bad behavior. Autocratic states are always bad and go for war. To idealist ke mutabik kuch aise states hain that go for increasing their power because they are autocratic. Because they have dictatorial regimes. तो ऐसे states जहाँ पे कुछ बुरे लोग आ जाते हैं, जहाँ पे आमिर आ जाते हैं, तो ऐसे states they can go for war. They are increasing their power. But such states are very less. And actually the states are as good as human. The states want peace. The state wants security. The states also follow some rules and regulation just like man. Because state is made up of collection of man, it's a body of collection of man. So state follow certain rules and regulations based on mutual cooperation and goals. This interaction among states would result in international institutions like League of Nations, UNO and other regional organizations. So chunki states aapis mein cooperate karte hain, क्योंकि जिस तरह एक इंसान कोऑपरेट करता है दूसरे इंसान के साथ, एंड देन द ह्यूमन लिव इन ग्रुप्स एंड दे कोऑपरेट विद ईच अदर, द सेम थिंग हैपेंस टू स्टेट एज वेल. द स्टेट्स आर मोरल एजेंट्स, दे आल्सो लिव इन ग्रुप्स, दे आल्सो हेल्प ईच अदर. सो इफ द स्टेट्स आर हेल्पिंग ईच अदर, इफ द स्टेट्स आर गोइंग फॉर कलेक्टिव सिक्योरिटी जस्ट लाइक कलेक्शन ऑफ मैन, देयरफॉर द स्टेट्स आल्सो कम टूगेदर and make a big body, body like League of Nations, body like UNO, body like other regional organizations. तो उसमें state क्या कर रहा है? State अपने जैसे बाकी state के साथ मिल के एक ऐसा group बना रहा है that is working for peace and security and common interest. So they are helping each other. They are not going for war just like realist. Rather they are going for cooperation. They are going for mutual security. They are going for international peace and world peace. So that's the idealism. ये वो ideal है, ये वो target है जो कि हमने achieve करना है. So that's the theory of idealism. Remember, idealism is the future of international society. It believes that the power politics, violence and immorality will be reformed. जो आजकल दुनिया में जितनी power politics है, जो कि सियासत में खराबी है, जो वायलेंस है, कशीदगी है, इमोरेलिटी है, ऑल दीज काइंड ऑफ एक्शंस विल बी रिफॉर्म, दे विल बी इम्प्रूव्ड बिकॉज ह्यूमन बिहेवियर इज गुड, ह्यूमन वांट्स टू लिव विद ईच अदर इन अ पीसफुल एटमोसफेयर, द वर्ल्ड वुड बिकम सेफ एंड बेटर प्लेस टू लिव, फ्री फ्रॉम पावर स्ट्रगल. तो बहुत जल्द एक ऐसा जमाना आ जाएगा, एक ऐसा टाइम आ जाएगा, क्योंकि ये स्टेट्स आपस में कोऑपरेट कर रहे हैं, इन्होंने बड़ी बड़ी तंजीमें बना दी हैं, जिस तरह हम देख सकते हैं कि यूएनओ बन गई है. अब व्हाट इज यूएनओ डूइंग?
is trying to achieve peace and security. It is working for global peace. It is achieving states' cooperation. And as a result, the world has become more peaceful. Mazid reformment aayegiya, mazid reformation aayegiya. And we see that the ultimate situation would be that the world would become a safe place. It would be a better place to live, and where there would be no power struggle. All the states would be helping each other. So that's the target that would be achieved through this idealist approach. This would be achieved through education. So ye jo hamara target hai, kaise hasil hoga? Through education. All the people get educated. They know what is good for them. They would be lacking, and they would be acting as moral agents. And through international organization, just like UNO, and following the international law, all the states following some regulations, some principles, they would be obeying international law. And through the good use of science, and through the good use of reason and intellectual capacity, they would be achieving these goals. So the idealist visualize a world free from war, tyranny, immorality, and conflict. The personal and national interest of the state and of the people would be replaced by interest of humankind and mankind. So jo insaan ki apni maqasid hain, jo apni mafad hain, aur jo national interest hai, ye badal jayega. Kis mein badal jayega? In the interest of humanity, in the interest of mankind. Sare insaanon ki falah behbood mein convert ho jayega, and this would be the ultimate reality. The idealist also perceives a world government to be finally achieved. This idealist approach is more ideal and from for reality. The realist approach is closer to actual truth. Ab hum dekh rahe hain ki jo idealist ki approach hai wo hai to sahi, lekin wo zyada khayali hoti ja rahi hai, kyunki hum jo dekh rahe hain ki even aajkal ke zamane mein science ke sath, even in the presence of international law, in the presence of international organization like UNO and other regional organizations, still there are conflicts, still there is struggle for power. To jo idealism ki approach hai, agar hum aakhir mein ye keh dein ki wo zara si ideal hai, wo zara si haqeeqat se dur hai, jo haqeeqat hai to uske kareeb zyada kaun si theory aa rahi hai? Ji, wo realist approach aa rahi hai, kyunki ultimate reality to power ki hi hai. States are still acquiring for power. They are still struggling for power. So the realist theory hai, it is more close to reality. It is more close to truth. Idealist theory is a bit far from reality. This is the conclusion. With this, we come to the end of today's lecture. Before I finish, let's have a review of today's lecture. The conclusion about these theories is that if we can combine both of these theories, if we can combine idealist and realist, both the theories. What is idealist? KV promote peace. What is realist? The state acquire power. So if the states acquire power, and power for achieving peace, for achieving international peace and security, so this would be the best approach out of all. In the summary, we discuss what is approach. Approach is looking at the problems, looking at the events, looking at the international issues through a particular angle, and then describing that particular event through that angle. So this would be called approach. Hamare paas do kisam ke approach hain. One is called classical approach, the second is called scientific approach. Classical approach descriptive hai, scientific approach scientific hai, in which we study the events through some particular hypothesis, and then we collect the data, and then we analyze the data. So this would be called scientific approach. Then we discussed that there are two schools of thought in traditional approach. One is called realism, and the second is called idealism. Realism is an anarchical approach. It's focus on power. It says that the states are always in a state of achieving and increasing their power. And then we discuss the criticism, which you can see it's very easy. You can again go through it, that the realism theory is again, it's very absurd, it's very vague, because it is difficult to define power. Similarly, idealism, humne discuss kiya, unke mutabik human nature wicked nahi hai, wo sahi hai,
and we in the states are trying to achieve happiness. They are trying to achieve a more secure world. That's idealism. So realism focus on power, idealism focus on international security, international peace, following some rules and disciplines. The best is if we can combine both of these approaches. With this, we come to the end of today's lecture. I hope you have understood. I wish you best of luck. Allah Hafiz.